ये बारिश का मौसम भी अकेले कहाँ आता है, अपनों से जुड़ी यादें बिखेर ही जाता है। गांव की मिट्टी की खुशबू, उसमें खेलता बचपन सब याद आता है। वक्त की यही तो खासियत है, समय अच्छा हो या बुरा ये किसी के लिए नहीं ठहरता। नदी के शांत जल की तरह बस बहता ही जाता है। चिलचिलाती धूप में बरगद का छांव याद आता है। जब शहर में दम घुटता है तब गांव याद आता है। मिट्टी के चूल्हे पे बने खाने का स्वाद भी अलग होता था। वो स्वाद भी गांव में ही भूल आया। गांव से जरूर निकल आया पर अपने भीतर से गांव को निकाल ना पाया।